क्या आपने कभी अपनी गाड़ी में ये आवाज सुनी है? इसको बोलते हैं इंजन नॉकिंग और ये गाड़ी में होने वाली सबसे ज्यादा डेंजरस चीजों में से एक है। पर असली सवाल, आखिर ये इंजन नॉकिंग होती क्या है? लेट मी एक्सप्लेन। तो यार, इंजन नॉकिंग तब होती है जब एयर फ्यूल मिक्सचर जल्दी ब्लास्ट हो जाता है। मतलब कि इंजन का पिस्टन टॉप पर पहुंचने से पहले ही फ्यूल को एक्सप्लोड कर देता है और इसके कारण इंजन के अंदर दो शॉक वेव्स टकरती हैं और यही चीज वो नॉकिंग वाली आवाज क्रिएट करती है। तो यार, अब सबसे बड़ा सवाल कि आखिर ये इंजन नॉकिंग होती क्यों है? तो यार, इसके काफी सारे रीजंस होते हैं, जैसे कि लो क्वालिटी फ्यूल, इंजन ओवरहीटिंग, रॉन्ग इग्निशन टाइमिंग और टर्बोचार्ज इंजन्स में हाई बूस्ट प्रेशर। और इससे गाड़ी की माइलेज भी गिरती है, गाड़ी के अंदर पावर ड्रॉप भी होती है और वर्स्ट केसेस में गाड़ी के पिस्टन्स और वॉल्व्स तक डैमेज हो जाते हैं। तो अगर नेक्स्ट टाइम आपकी गाड़ी में से भी ऐसी आवाजें आए तो उसको सीरियसली लो और ऐसी अमेजिंग वीडियोस के लिए फॉलो भी कर लो।